हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओम प्रकाश आयुर्वेदा ऑफिशियल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप? हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आप हमेशा खुश रहें, निरोग रहें, स्वस्थ रहें। दोस्तों, सर्दी का मौसम है। इस बदलते हुए मौसम में कई बीमारियां जो हमें घेर लेती हैं, उसमें है जुखाम, खांसी, बुखार। ये सर्दी की शुरुआत में ही हमें घेर लेते हैं। इनसे बचने के हमें क्या उपाय करने चाहिए, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो के जरिए बता रहे हैं। तो दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको इसके बारे में बताएं, आप हमारी वीडियो को अंत तक देखें। आपको पसंद आती है तो आप उसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। दोस्तों, बदलते हुए मौसम में हम थोड़े से लापरवाह हो जाते हैं, इसलिए हमें सर्दी में सर्दी लग जाती है और गर्मियों में हमें गर्मी का आघात सहन करना पड़ता है। बरसात में भीग जाने के कारण हम बरसाती बीमारियों के शिकार होते हैं। इसलिए आज जो वीडियो हम बता रहे हैं वो आपको सर्दी के बारे में है, क्योंकि सर्दी का मौसम एकदम से अब आया है। तो इसमें हम लापरवाह ना हों, अपने पर्याप्त कपड़े पहने, क्योंकि आने वाली सर्दी अक्सर बीमारियां लाती है और जब सर्दी खत्म होने जाती है तब भी बीमारियां छोड़ती है। इसलिए हमें सावधानी से सर्दी का स्वागत करें और हम पर्याप्त कपड़े पहने। दोस्तों, कभी कभी हम जोश में आकर के कम कपड़े पहनते हैं तो हमें सर्दी लग जाती है। इसलिए हमें पूरे कपड़े पहनने हैं। सर पर हमें टोपी वगैरह या मफलर वगैरह बांधना है। जर्सी स्वेटर भी हमें रखना है। इसलिए दोस्तों, अपने पर्याप्त कपड़े पहने। यदि आपको सर्दी लगती है तब आप क्या करें? कई बार क्या होता है कि चलो जैसा भी हुआ, अब यदि ठंड लग जाती है तो फिर क्या करें? दोस्तों, जितना चाहे हम सर्दियों में अक्सर गर्म पानी पिए। जब भी प्यास लगे तो गर्म पानी का सेवन करें। दूसरा, पानी में हम थोड़ा शहद भी डालकर पिए। सर्दी का मौसम है, इसलिए हम चाहे तो कच्चे बादाम भी हम खा सकते हैं, किशमिश वगैरह भी खा सकते हैं। सर्दियों में पर्याप्त मात्रा में हम भरपूर भोजन करें तो वो भी गर्म खाएं। सब्जी भी गर्म होनी चाहिए, पानी भी गर्म। इसलिए हम सर्दी से कुछ बचाव कर सकते हैं। यदि आपको खांसी होती है तो इसमें आप सबसे पहले थोड़ी सी काली मिर्च का चूर्ण करके आप लगभग 4-5 काली मिर्च को पीस डालें और उसको आप चाहें तो शाम के वक्त गर्म दूध के साथ उसका सेवन करें। इससे आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक होगी। शीतोपलादी चूर्ण मार्केट में आपको मिल जाएगा। यदि आप चाहें तो उसको शहद के साथ मिलाकर उसका सेवन करें, इससे भी आपकी खांसी ठीक होगी। दोस्तों, मुलहटी नाम की एक लकड़ी आती है जिसको मीठा लकड़ी भी कहते हैं। मीठी लकड़ी होती है, आप चाहें तो उसे पंसारी से ले सकते हैं और आप उसको दिन में 1-2 बार चबा के उसका रस पीते रहें। इससे भी आपकी खांसी ठीक हो सकती है। यदि आपको इनमें कोई चीज़ नहीं मिलती है तो आप फिर एक लौंग लेकर के भी अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। जुखाम जो होता है ये भी एक फ्लू रोग है, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। यदि आप इसको सावधानी न बरतें तो ये जानलेवा भी हो जाता है। इसलिए दोस्तों, आप जुखाम में भी कोई लापरवाही ना बरतें। आप चाहें तो गर्म पानी करके उसमें नीम के पत्ते 2-4 डाल करके या फिर उसकी डंडी के 2-4 डंठल डाल करके उसको उबाल कर उसको यदि आप पिएंगे तो बहुत जल्दी आपका जुखाम भी ठीक होगा। दोस्तों, ये जुखाम का नुस्खा बहुत ही सरल है और आपके आसपास नीम का पेड़ तो होगा, इससे आप अपने जुखाम को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, जितना हो सके आप बीमारियों से बचें। थोड़ा सा यदि आप चाहें तो नाक से पानी पी सकते हैं, ये भी गर्म पानी होना चाहिए। अपनी नाक को हमेशा साफ रखें। उसमें ये देखें आप कि आपका कौन सा स्वर चल रहा है। यदि आपका दाहिना स्वर चल रहा है और आपको जुखाम है, आपकी नाक बंद है, तो आप कुछ देर के लिए बाएं स्वर को खोलने का प्रयास करें। आप दाएं स्वर को बंद करें तो आपका बायां स्वर चलेगा, तो आपका जुखाम बहुत जल्दी ठीक होगा। यदि आपका जुखाम जब हो रहा है उस वक्त यदि आपका बायां स्वर चल रहा है तो आप बाएं स्वर को रोक करके दाहिना स्वर करें।
इससे आपका जुकाम मिनटों में सही होगा। और ये मुफ्त का इलाज है, इसमें कुछ भी आपको कोई भी जड़ी बूटी या कोई भी दवा लेने की जरूरत नहीं है। दोस्तों, इस तरह से आप सर्दी में होने वाले खांसी जुकाम को सही कर सकते हैं। सवेरे सवेरे जब आप नहाते हैं तो ज़्यादा ठंडा पानी ना हो, जो शरीर के हमारे टेम्परेचर से अनुकूल यदि हम पानी को इस्तेमाल करेंगे तो हमें नुकसान नहीं होगा। यदि हमारे शरीर का टेम्परेचर कम है, पानी ठंडा ज़्यादा है, तो उसमें आप थोड़ा सा गर्म पानी मिलाकर उसे गुनगुना करें, उससे आप स्नान करें। खुले में आप कभी ना नहाएं। जब आप नहा धो लेते हैं तो पूरे कपड़े पहन करके कुछ देर के लिए आप धूप में अवश्य बैठें, जिससे कि आपको खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलेगी। इसको हम धूप स्नान भी कहते हैं, तो आप इसे अवश्य करें। 10-5 मिनट आप अवश्य धूप में बैठें। जैसा भी सर्दियों में आपको खाने पीने की जो सावधानियाँ अवश्य बरतनी है, आप ज़्यादा गरिष्ठ खाना ना खाएं, क्योंकि हालांकि सर्दी में हमारी जठराग्नि काफ़ी प्रबल होती है, लेकिन फिर भी आप अपने शरीर के मुताबिक अपने बल अनुसार खान पान का ध्यान रखें। सर्दी में होने वाली बीमारियों से आप अपना बचाव करें। तो दोस्तों, कैसी लगी है आपको हमारी वीडियो? यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को आप लाइक करें, और यदि आपको कोई शिकायत या सुझाव देना है तो आपको कमेंट में नंबर मिलेगा, आप हमें अपनी कमेंट भेज सकते हैं। हम आपकी कमेंट का स्वागत करेंगे। नमस्कार।